बॉलिवुड में आइटम सौंग्स की कमी नहीं शीला की जवानी से लेकर मुन्नी बर्ना जले भी बाई से लेकर चिकनी चमेली तक जैसे सौंग्स जैसे ही पार्टीज या फिर शादियों में बचते हैं लोग खूब नाचते हैं आजकल हर फिल्म में एक तो आइटम सौंग देखने को मिल ही जागता है लेकिन देखा जाए तो आइटम सौंग्स की शुरुवार 40-50 तशक में ही हो गई वहीं चलिए आज हम आपको बताते हैं फिल्म इंडस्ट्री की पहली आइटम गर्ल के बारे में फिल्म इंडस्ट्री में पहली आइटम गर्ल के रूप में ओपरी डांसर कुकू मोर जी हाँ, वहीं कुकू मोर जिन्होंने 40-50 के दशक में लोगों को अपनी फिल्मों से दिवाना किया जिनकी सिर्फ फूर्ती के ही लोग दिवाने नहीं थे, बल्कि डांस के भी थे उस समय में ऐसी कोई फिल्म नहीं हुआ करती थी, जिसमें कुकू का डांस नमबर ना रखा गया आपको बता दे कुकू का जन्म 1928 में हुआ थी, वो एक एंगलो इंडियन परिवार से तालुक रखती थी उन्होंने 1946 में आई फिल्म अरब का सितारा में काम किया थी, समचान्नी गाने के बाद वो च्छा गयी इसके बाद अनोखी अदा, अंदाज, आन, आरजू जैसी तमाम फिल्मों में उन्होंने काम किया कुकू का बच्पन से ही एक सपना था कि वो फिल्म इंडस्ट्री की टॉप मोस्ट डांसर बरना चाहती है और उनका ये सपना पूरा भी हुआ आज के समय में जहां एक आइटम सौंग करने के लिए अक्टरसेज एक करोण रुपे चार्च करती है वही कुकू की बाद करें तो वो एक फिल्म में एक डांस के 6,000 रुपे लिया करती थी माना जाता है कि कुकू के पास बिफिल्ड डिजाइन वाले लगभख 5,000 जोडी चपले थी वही आपको ये भी बता दें कि कुकू वो एक्टरस है जिन्होंने इंडस्ट्री को हेलन जैसी बहतरीन डांसर दे दरसल कुकू हेलन के परिवार की बेहत करीबी थी इसी के साथ वो हेलन को काफी पसंद भी करती थी क्योंकि हेलन भी कुकू की तरह ही बहतरीन डांसर थी तब हेलन से कुकू नहीं कहा था कि वो भी बॉलिवुड में डांसर के तौर पर अपनी शुरुआर करे वो बहतरीन कर सकती और ऐसा हुआ थी हेलन भी बाद में इंडस्ट्री की एक बहतरीन डांसर कर दो बता दे कुकू के जीवन के अंतिम दिन काफी दर्धनाग भी थे कुकू मोरे का निधन की सतंबर 1981 में 52 साल की उम्र में ही हो गया था वो क्यांसर जैसी खतरनाख बीमारी से जूच रही है देखा जाये तो बॉलिवुड में कई आइटम गर्ल्स आई और कई मलाइका रोडा, राकी सावन, याना गुपता से लेकर इंटरनाशनल डांसर्स को भी आइटम सॉंग्स के लिए उफर दिया गया वेल आज हमने बात की कुकु मोरेंग वही हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरीज लाते रहेंगे बने रहे हमारे साथ